आज मैं आपसे बात करूँगा खांसी के मुतल्लिक और आपको ये भी समझाऊँगा कि कैसे किसी लेबॉरेटरी के बगैर, किसी टेस्ट के बगैर आप जान सकते हैं कि कौन-सी किस्म की खांसी है और इसका इलाज क्या हो सकता है। आप अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे डॉक्टरों के पास गए होंगे जो आपको खांसी के लिए जो आपको दवाइयाँ लिख के देते हैं। लेकिन मुझे यकीन है कि आपके डॉक्टरों को सिवाय 3 किस्म की खांसी के ब्रोंकाइटिस, निमोनिया और एलर्जिक खांसी के सिवा उनको बाकी खांसियों का नहीं पता। खांसी असल में एलर्जिक भी होती है, एस्थमेटिक भी होती है और निमोनिया भी होता है, ब्रोंकाइटिस भी होता है। इसके अलावा एक और किस्म की 3 और किस्म की खांसी होती हैं। एक है कार्डियक कफ, दिल की वजह से, दिल की बीमारियों की वजह से जो खांसी आती है इंसान को। लेकिन वो खांसी ऐसी होती है जैसे 2 या 3 दफ़ा बंदा खाँस लेता है। हल्की सी खांसी होती है, उसमें किसी किस्म का रेशा या तकलीफ नहीं होती, बस 2-3 खांसियाँ। एक होती है हेपेटिक कफ, जो जिगर के अमराज की वजह से होती है, वो सिंगल खांसी होती है। अमूमन मरीज़ एक ही दफ़ा खांसता है, मुश्किल से कभी 2 दफ़ा खांस ले तो अलग बात है। अमूमन सिर्फ एक ही दफ़ा इस तरह करता रहता है हर वक्त। अच्छा, एक और किस्म की खांसी होती है क्रॉप, CROUP। क्रॉप असल में वायरल इन्फेक्शन होता है जो जिसको डॉक्टर साहिबान को वायरल इन्फेक्शन को तो पता है, लेकिन उसके नाम का अमूमन नहीं पता होता, माजरत के साथ। अच्छा, इनमें फ़र्क क्या है और पता कैसे करेंगे कौन सी वाली खांसी है। अब अगर मरीज़ को आप मरीज़ की चेकअप करें, स्टेथोस्कोप लाजमी इस्तेमाल करना है। जब आप मरीज़ को सुनते हैं तो फेफड़े को सुनते हैं तो अगर उसमें से बारीक खर-खर की आवाज़ आ रही है, जैसे छोटे-छोटे बुलबुले टूट रहे हों, तो ये समझे कि ये सख्त बलगम है, सख्त रेशा है और मरीज़ को निकालने के लिए बहुत ज़ोर लगाना पड़ता है, बहुत ज़ोर-ज़ोर से ज़बरदस्ती खांसना पड़ता है ताकि किसी तरह सांस लेने में आसानी हो जाए। अगर बड़े-बड़े बुलबुलों की आवाज़ आ रही है, क्रुप-क्रुप की आवाज़ आ रही है फेफड़ों से, तो ये अमूमन नरम रेशा होता है, नरम बलगम होती है और ये आसानी से निकलती है और अमूमन ज़्यादा भी होती है। और अगर मुकम्मल शुर्र शुर्र ऐसी आवाज़ आ रही है या बिल्ली की जैसे बिल्ली मुर्र-मुर्र करती है गोद में जब आप उसे उठाते अगर बिल्ली की तरह आवाज़ आ रही है तो ये अमूमन एस्थमेटिक बीमारी होती है, अस्थमा दमा होता है मरीज़ को। अब इनका पता कैसे चलेगा कि दवाई कौन-सी देनी है? अगर रेशा, बलगम ग्रीन कलर का आ रहा है, तो आपके मरीज़ को इन्फेक्शन थोड़ा-सा सीवियर स्टेज में दाखिल हो चुका है और इसको थोड़ी-सी तेज़ दवाई इस्तेमाल करूँगा लफ्ज़ क्योंकि मैं होम्योपैथिक, हर्बल और एलोपैथिक तीनों की बात करूँगा। तो थोड़ी-सी तेज़ दवाई देनी पड़ेगी। अगर बलगम पीले रंग का आ रहा है तो इस खांसी सेकंड स्टेज में है। अगर बलगम म्यूकस सफ़ेद रंग में आ रहा है तो पहले स्टेज में है, बिल्कुल नई ताज़ी खांसी है। अगर बलगम नहीं आ रहा लेकिन मरीज़ को खांसी बैठते हुए तो 2-4 दफ़ा खांसी आके बंद हो जाती है, लेकिन मरीज़ जैसे ही लेटता है तो खांसी के दौरे शुरू हो जाते हैं, दिन को या रात को। ये अमूमन क्रॉप होता है। क्रॉप वायरल इन्फेक्शन होता है और ये थ्रोट में होता है, गले में होता है। ये इसका अमूमन फेफड़ों से कोई ताल्लुक नहीं होता। इसके लिए एंटीवायरल मेडिसिन इसे एडवाइस करनी चाहिए। बाकियों की तरफ वापस आते हैं। अच्छा, ब्रोंकाइटिस का मैं ज़िक्र कर चुका, अब निमोनिया की तरफ आते हैं। निमोनिया में भी रेशा ज़्यादा होगा और अमूमन ग्रे कलर का या ग्रीन कलर का रेशा आता है, बलगम आसानी से निकलता है और बहुत बड़ी मिकदार में निकलता है। लेकिन फ़र्क सिर्फ निमोनिया और ब्रोंकाइटिस में और बाकी खांसियों में ये है कि निमोनिया में बुखार लाज़मी होगा, शदीद बुखार 103, 104, बाज़ औक़ात 105 तक भी चला जाता है। ब्रोंकाइटिस में कभी-कभी 101, 102 हो सकता है बुखार। और इसके अलावा निमोनिया में चेस्ट में, सीने में दर्द भी होंगी। बाज़ पुरानी किताबों में उसके लिए डब्बे का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है और कुछ गैर ममालिक वालों ने इसे कोविड या कोरोना का नाम देकर इस पे बहुत बिज़नेस भी किया है 2-4 साल पहले। तो ये आम निमोनिया ही है और ये कोविड जो है ये आम निमोनिया ही है, निमोनिया की तरह इसका इलाज किया जाता है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि निमोनिया में अगर आप स्टेथोस्कोप से सुने
तो बाज़ औक़ात निमोनिया में फेफड़ों का निचला हिस्सा मुकम्मल ख़ामोश होता है, वहाँ से किसी किस्म की आवाज़ नहीं आ रही होती। ये बहुत सीवियर स्टेज है, निमोनिया बहुत सीवियर स्टेज में दाखिल हो चुका है और ऐसे मरीज़ को 104 105 बुखार अमूमन लाज़मी होगा, फटीग होता है, दिल का ज़ोर बिल्कुल नहीं रहता, ग़नूदगी सी तारी रहती है, हर वक़्त पड़ा रहता है और खांसते हुए महसूस होता है कि बहुत सारी ताकत जमा करके खांसने की कोशिश कर रहे हैं। एलोपैथिक तरीका इलाज, एलोपैथी में ऐसे मरीज़ों को ब्रोंकाइटिस के या निमोनिया के मरीज़ों को या टब्बा के मरीज़ों को एंटीबायोटिक्स, एलेक्सिर, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स स्टेरॉइड्स जिसको लोग कहते हैं और ब्रोंकोडायलेटर वगैरह एडवाइस किए जाते हैं ताकि इनके फेफड़ों के नालियाँ खुल जाएं और बलगम आसानी से निकल सके। लेकिन एंटीबायोटिक की वजह से बलगम अमूमन निकलती नहीं है, अंदर ही सूख जाती है, जो बाद में मज़ीद पेचीदगी और परेशानियाँ बनाता है। और ब्रोंकाइटिस के लिए भी यही तरीक़ाकार है। अलबत्ता अगर एस्मा है मरीज़ को तो एस्मा के लिए फिर कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स अमूमन दी जाती हैं लॉन्ग टर्म, अमूमन तमाम लाइफ के लिए, ज़िंदगी के लिए। होम्योपैथी में इनके लिए ब्रोंकाइटिस के लिए, निमोनिया के लिए, एस्मा के लिए या क्रॉप के लिए बहुत अच्छी दवाइयाँ हैं और कई सारी है, 1-2 या दर्जन से भी ज़्यादा है। बहुत सारी अद्वियात हैं जो एंटीबैक्टीरियल या एंटीवायरल इफ़ेक्ट्स भी रखती हैं। ब्रोंकोडायलेटर भी होती हैं, एलेक्सिर भी होती हैं, उनसे बलगम भी निकल जाता है, अंदर ही सूखता नहीं है ताकि मज़ीद पेचीदगियाँ ना बने, अंदर बलगम बाहर निकाल देती हैं। खांसी भी ठीक हो जाती है और अगर वायरल इन्फेक्शन है तो वो भी बहुत जल्द ठीक हो जाता है। एलोपैथिक ट्रीटमेंट ब्रोंकाइटिस का अमूमन 10 से 15 दिन कम से कम होता है, स्टेज पर डिपेंड होता है, उसी तरह उसका टाइम कम या ज़्यादा लगता है। निमोनिया में 20 से 30 दिन लग जाते हैं, वो भी आधे से ज़्यादा तकरीबन हॉस्पिटल में लग जाते हैं। अगर सीवियर केस है तो फिर तो 40-50 दिन आपके हॉस्पिटल में ही है और कोरोना में या कोविड में 20 से 30 दिन लग जाते हैं एलोपैथिक ट्रीटमेंट में, वही एंटीबायोटिक, स्टेरॉइड्स वगैरह वगैरह। होम्योपैथी में ये तमाम टाइम ड्यूरेशन जो है वो तकरीबन आधी है। ब्रोंकाइटिस में 5 से 10 दिन लग जाते हैं। निमोनिया स्टेज पर डिपेंड करता है, लेकिन 10 से 20 दिन लग जाते हैं, बहुत कम। मेरी ज़िंदगी में 2001 से मैं पाकिस्तान में प्रैक्टिस कर रहा हूँ। पाकिस्तान में इसलिए मैं ज़िक्र कर रहा हूँ कि पाकिस्तान में वो मर्ज़ पेचीदा होता है, मरीज़ डॉक्टर के पास तब जाते हैं जब सब कुछ नाकाम, घरेलू टोटके नाकाम हो जाते हैं। तो पाकिस्तान में जो मेरा तजुर्बा रहा है होम्योपैथिक दवाइयों से, कभी आज तक मुझे मरीज़ 40 दिन वाला या 30 दिन वाला नहीं मिला। अमूमन 10, 15, 20 दिन में मुकम्मल ठीक हो जाते हैं निमोनिया के मरीज़। एस्थमा के मरीज़ भी होम्योपैथिक दवाई से ठीक हो जाता है। यहाँ पे होम्योपैथी इस मुहावरे को गलत कर देती है कि दमा दम के साथ जाता है। दमा ठीक हो जाता है, महीना, 1.5 महीने, 2 महीने मैक्सिमम का इलाज होता है, मतलब मैक्सिमम 60 डेज़ का इलाज होता है और मुकम्मल ठीक हो जाता है। हमेशा के लिए सांस ठीक आनी शुरू हो जाती है बगैर अद्वियात के। वो लोग जो हर्बल अद्वियात पसंद करते हैं, जड़ी बूटियाँ पसंद करते हैं, उनके लिए मैं फार्मूला बताता हूँ। तीनों के लिए, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, क्रॉप और एस्मा के लिए भी, चारों के लिए बताता हूँ। बनाएं, इस्तेमाल करें। करना क्या है, पंसार के पास जाएं, 6 चीज़ें आपने लेनी है। अगर आपको ब्रोंकाइटिस है तो 6 चीज़ें आपने लेनी है। जायफल, जंगली तंबाकू और सौंठ, फल दराज, मल्टही, अजवाइन, खरासानी। ये आपके लिए ब्रोंकाइटिस के लिए काफ़ी हैं। इनको कूट कर, छान कर, बारीक पाउडर करके मरीज़ को सुबह, दोपहर, शाम काले कवे के साथ या लेमन ग्रास कवे के साथ या गर्म पानी के साथ सुबह, दोपहर, शाम छोटा चम्मच पाउडर की शक्ल में दिया करें, या चाहें तो कैप्सूल भर लें। यही 10-15 दिन में मुकम्मल ठीक हो जाता है मरीज़। अगर आपके मरीज़ को निमोनिया है तो यही 6 चीज़ें के साथ मज़ीद लहसुन और काला दाना, कलवंजी जिसको कहते हैं, लहसुन और कलवंजी भी कूट के, ताज़ा लहसुन, देसी लहसुन भी कूट कर इसी पाउडर में मिला के अच्छी तरह आटे की तरह गूंद लें और चाहें तो इसकी छोटी छोटी गोलियां बना लें, ओवल शेप की या गोल शेप की, जैसे आपकी मर्जी हो। गोलियों की शक्ल में वो आप लिया करें, या फिर इस तरह भी कर सकते हैं कि उसको ड्राई करके दोबारा से ग्राइंड करके पाउडर कर लें। सुबह, दोपहर, शाम उसी तरह काले कवे के साथ या सुलेमानी कवे के साथ या गर्म पानी के साथ खाने से कोशिश करें, घंटे पहले लिया करें दवाइयाँ। अगर आपके मरीज़ को एस्थमा है
तो ऊपर जो मैं दवाइयाँ बयान कर चुका हूँ, 6 जमा लहसुन, 6 दवाइयाँ जो बयान कर चुका हूँ वो जमा लहसुन और क्लोव्स, लौंग, उसके साथ आप जूफा का भी इलाज इजाफा कर दें, जूफा अगर एस्थमा है मरीज को। यही सारा फार्मूला है। जूफा भी साथ में कूट छान कर, और उसी तरह इसमें लहसुन में उसका उसकी गोलियां बना लें, या दोबारा से ग्राइंड करके सुखाकर दोबारा से ग्राइंड करके इस्तेमाल किया करें। अगर आपके मरीज को क्रॉप है, यानी गले की खांसी, वायरल इन्फेक्शन है, तो ये दवाइयाँ भी दे सकते हैं, ये भी काम करेंगी उसमें। लेकिन मजीद क्रॉप के लिए मैंने लॉजेंजेस एक वीडियो बना कर दी है, वो वीडियो देख लें, वहाँ से लॉजेंजेस बनाएं। लॉजेंजेस चूसने वाली गोलियों को कहते हैं। लॉजेंजेस में ये कि गोली मुंह में पड़ी रहती है, आहिस्ता आहिस्ता पिघल के गले में लगती हुए नीचे चली जाती है, तो पेट से भी दवाई मरीज को पहुंच जाती है, लेकिन गले पे ऑन द स्पॉट भी दवाई लग जाती है। उससे बहुत बड़ा फर्क आता है, बहुत जल्दी मरीज ठीक हो जाता है। डॉक्टर ख़वातीन और हज़रात के लिए मैंने लिंक्स दी हुई हैं डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से क्लिक करें या कॉपी पेस्ट करें, वेबसाइट पर जाएं, अपने मरीजों का इलाज करें। एलोपैथिक तरीका इलाज भी वहाँ से आप देख लें, होम्योपैथिक तरीका इलाज के लिए वहाँ से कम्बिनेशंस बनाएं। अगर आप एक्सपेरिमेंट करें किसी दवाई पर और सिंगल रेमेडी देना चाह रहे हैं तो ठीक है, लेकिन अगर आप इलाज कर रहे हैं अपने मरीज के लिए, तो फिर प्रॉपर कम्बिनेशन बना कर दिया करें, और मरीज को परहेज लाजमी बताया करें। सबको पता होता है कि चिकनाई और खट्टा नहीं खाना, लेकिन आपने खैर एहतियातन बता दिया करें। चिकनाई और खट्टे के साथ साथ मिर्चें भी बंद करवा दिया करें, सब्ज़ मिर्च, लाल मिर्च दोनों बंद करवा दिया करें। दुआओं में याद रखिए। थैंक यू।